तो उन्होंने कहा भाई रैप करके इसको रख देते हैं। उन्होंने रैप करके बॉडी रख दी। अब थोड़ा सा माहौल ऐसा चल रहा है शिप में। तो 2-3 दिन बाद भाई एक जूनियर शेफ़ बोलता है कि सर मैं खाना नहीं बनाऊंगा किचन में। कहते क्या हो गया भाई? कहते सर मेरे को आवाज़ आती है अंदर से, धक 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 धक, मेरे को लगता है। तो कहता भाई तू ड्रामा मत कर फालतू की ना, ये सही नहीं है माहौल, अभी हमें सेल भी करना है, एक मौत हो गई है। भाई इग्नोर कर दिया। दूसरे शेफ़ ने भी यही बात बोली, सेम बात एक और शेफ सर ने। हमें आवाज़ आती है अंदर से, हम नहीं बनाएंगे खाना भाई उस पर। तो उनको लगा भाई कि ऐसा तो नहीं है कभी जिंदा हो साला हमने डाल दिया हो भाई। राइट राइट राइट। तो भाई पूरी टीम गैदर हुई और गई भाई, फ्रीजर खोला और भाई उसकी नर्व्स चेक की। जो सेकंड ऑफिसर होता है उसको थोड़ी सी मेडिक की ट्रेनिंग भी होती है, तो उसको एज अ डॉक्टर भी वो काम करता है। भाई चेक वेक किया, वो मरा हुआ है, पूरा 100% कन्फर्म कर लिया।